सटाइए पूरा कस करके स्पीकर के पिन को, हाँ सटाई रहने दीजिए, फूकिए हल्का, ठीक है। और फिर पेस्ट भी हल्का लगा थी करके उसमें रंगा दीजिए, पेस्ट रंगा लगे लगे हो गया, दीजिए उसमें है रंगा लगा हुआ, रंगा क्या हुआ है लगा हुआ। ठीक है, पेस्ट रंगा लगा, हल्का फूकिए, फूकिए, लग गया लग गया। कोई दिक्कत नहीं।